अमेरिका में बन फायर कहल से सबको एक्साइटेड हो जाए और हॉट डॉग और स्मोर तो होवे बहुत जरूरी है। तो सबको के नमस्ते, जय मसीह, जोहार, कोलागी और जय जीसु। मैं एगो ससी और मैं रोहन अमेरिका में और आज हामी मने हमी कर दोस्त मन कर घर जाती। कल की हमी प्लान करिए बन फायर कर और हमी घर एगो दोस्त मन कलन के है हमी घरे जगह है पूरा लकड़िया है अवा हमार घरे करे कर लगी। तो हमें मने उमन कर घर में आली काली के मन बहुत बड़े जगह है और अवा मेरे और उनके जगह देखा तो इतना अच्छा जगह सिटी में ऐसा बड़े जगह नहीं हो लेकिन एक कंट्री साइड और यहाँ बहुत बड़े जगह है कर हम लेकिन प्रिपेयर कर दे टेंट लगाई के टेबल लगाई के और यहाँ हमें मने खाना और साथ ही साथ ड्रिंक्स लेके आई। यहाँ बर्फ भी है, कूलर है केटो और साथ ही साथ में यहाँ देखा सॉस बने हॉट डॉग पकाई कर लगिन स्टिक जेके लोहा कर है के ये सब प्लेट्स बन बहुत सारा स्टफ और यहाँ मोटिन जलाई देहन हमी कर लगिन साथ ही साथ में चेयर मन सजाई देहन और यहाँ देखा ए यहाँ हमी मने आग जलाब तो लकड़ी मन भी रेडी करल जात है। देखा आधा आधा लकड़ी लगाला है, आधा एकर मोर पति मन लगाबेन और एक आग के रेडी करबेन। तो इस प्रकार से हमी मने आज फन करब। देखा चेयर मने पूरा सजाई देहन जे फ्रेंड मने हमी मन के इनवाइट कर लेन। ये देख लो रास्पबेरी है के इठो और एकदम वाइल्ड वाला है के इठो जंगली वाला तो लेकिन ये खाई सकबे नी पाइखे के मन नी खा लो लेकिन हाँ इसन भी होवेला और देख के मको मजा लागला फ्रूट्स मने। तो इसन थोड़े बहुत हमें मने पाली ओकर बाद में ओदे मोर पति मने आग जलाई कर तैयारी करत हैं और जल्दी से आग जलाबेन। फ्रेंड मन नहीं आए हमें मन जल्दी चला ली जब इनवाइट करे बहुत कम में आए तो हमें मने जब आलेन हले एक जन लेके आए रहे वाटरमेलन तो मुझे तो शुरू हो गलो खाई कर लगिन और सब को आग जलाए के अपन अपन शुरू हो गए हैंग आउट करे लगिन। सब कोई देखा सबको यहाँ खड़ाई खड़ाई इतना ज़्यादा चेयर लेकिन सब खड़ाई खड़ाई के बात करत हैं और मैं साइड में आके वीडियो कर लो। यहाँ मोर पति मोर लेकिन खाना तैयार कर दो थे जी की हॉट डॉग है के और एकदम मजा से यहाँ लाठी में हटकाई के बनाई दिलक और एकदम मोर हॉट डॉग रेडी है। चिप्स और मोई आजकल खाना इतने रहे और फ्रूट्स तो मैं खाई शुरू करो था और लॉट ऑफ ड्रिंक्स। तो मैं हॉट डॉग पहले खा थो ओकर बाद में सब कोई अपन अपन हॉट डॉग खा लेन और एखन है एक स्मोर कर टाइम जी कि मैं पहले वाला वीडियो में भी बता लो कि अमेरिका में बन फायर होवेल हले स्मोर तो होके ही है करी है के मार्शमेलो अगर रोरे मने खाई है बताबा मोके को यार कहलन कि हाँ बहुत मजा आवेल। देखा ओके मार्शमेलो के जलाई के चॉकलेट लगाई के ओकर बाद में मार्शमेलो लगाई के बिस्किट में सैंडविच लगे बनाई के एक खाई तो मैं भी पोड़ा थो। देखा यहाँ कोई भी यहाँ प्रिपेयर करो तो इठो एक मोर पति कर लेकिन और मोर पति मोर लेकिन बना लग यहाँ रेडी है देखे सकल और एक मैं एखन एंजॉय करबो बहुत टेस्टी लागल और जे पोइल रहल से वाला ज़्यादा मुके टेस्टी लागल और जे नी पोड़ रहल वो उतना अच्छा नहीं लागल। तो मैं अब इंजॉय करो तो अपन स्मोर के तो हम एक बन फायर नाइट सन होला ओकर बाद में हमें सब एक आउट कर ली और घर गेली। थैंक्स फॉर वॉचिंग सी यू इन नेक्स्ट वीडियो।